दोस्तों, सर्दी जुकाम में बहती नाक, खांसी, सर दर्द, गले में दर्द और सांस में लेने में कठिनाई, ये बहुत कॉमन बात है जिसमें टॉन्सिल और गले का इन्फेक्शन भी होता है, खराश होने लग जाता है। ऐसी समय में जो इलाज होता है दोस्तों, एंटीबायोटिक, एंटी एलर्जिक, पेन किलर, एंटीपायरेटिक और कफ सिरप दी जाती है। दोस्तों, एंटीबायोटिक में ऑगमेंटिन, एजिथ्रोमाइसिन और टेट्रासाइक्लिन जनरली प्रीफर की जाती है। एंटी एलर्जिक में सेट्रिजिन और मोंटेलुकास्ट की कॉम्बिनेशन में दिया जाता है। दोस्तों, एंटीपायरेटिक या पेन किलर में पैरासीटामोल और डाइक्लोफेनाक बहुत अच्छा सेफ ड्रग है। उसी तरह से कफ सिरप में बेनाड्रिल और अस्तालिन ले सकते हैं, और गार्गल के लिए आपको बीटाडीन गार्गल यूज कर सकते हैं। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, एक लाइक बनता है।